दादी को भी देखना है तो तेरे को ठीक है। तो मेरा तो कह रहा तू बाहर में कोई दिक्कत नहीं, पर जितना घर में है उतना अच्छे से रहना। अगर तू थोड़ा तो मैं बोली ब्लॉग वाली बात इतनी बस हुई होगी कि इसको हटाना है, रिक्शा से उसको हटाना है, उसने सबको हटा दिया। जब 2-3 लड़के ऐड है, रोहन ऐड है और एक तू ऐड है, बस इसकी शादी छुट्टी थी ना, एक वो ऐड है, बस एक तो वो भी ऐड है। बाकी की तरफ भी हमारी खान की तरफ भी है, सबको हटा दिया। ये वाली खाती तो बस वो हटा रही है वो। मतलब आपको पता नहीं है राहुल है, पर क्या वो ये है कि
देखो कितना